बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल। आप कैसे हो? ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आबाद रखे, खुशियों से माला माल करे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिएगा, ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। मैं आज आपको क्रॉस स्टिक की बहुत प्यारी डिज़ाइनिंग दिखा रही हूँ, जिसमें तमाम जानवर बने हुए हैं। इसमें एक से एक आला क्वालिटी के बने हुए हैं। जो आपको पसंद आए तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, दुआओं में याद करना, दोस्तों में शेयर करना, कमेंट में ज़रूर बताना आपको आज की डिज़ाइनिंग कैसी लगी। बहुत ही क्यूट हैं, बहुत ही प्यारे प्यारे डिज़ाइन हैं। मैंने आपके लिए बहुत प्यारे डिज़ाइन है। अल्लाह हाफ़िज़।